तो गाइस अपने गोरखपुर के भाई हैं। उसमें से एक भी बाइक तेरी है कि नहीं है। और रही बात चैलेंज करने की, तो भाई जितने बाइकर खड़े हो, मैं सब लोग को अकेले चैलेंज कर रहा हूँ। मैं भी गोरखपुर से हूँ, तो आके रेस लगा लो तुम लोग। चैलेंज दे रहे भाई, टेनार में और इनमें बहुत फर्क होता है। तो मैं तुमसे एक ही बात कहना चाहता हूँ, इनमें जो भी खड़ी है सबसे लगा दूंगा रेस, कोई दिक्कत नहीं है। बस तुम अपनी कोई और अदर बाइक लेके आओ। टेनार भाई वो समझ सकते हो, इसके मुकाबले तुम टेनार से कंपेयर कर रहे हो, तो फेम पाना तो अलग जगह से पाओ भाई। अगर रेस लगानी है तो 125 से मेरे पास उससे लगा लेंगे, या किसी भी लगा लो। इसमें बताना, कमेंट करना, या तो DM कर देना, कोई दिक्कत नहीं है।